Hello, dear students. Good morning. I'm from GUPS Ramsinpura, Savai Madhupur. Today I'm going to teach you phonetic sounds from the beginning of letter A. So let's come and read. आज हम लेटर A का साउंड पढ़ेंगे, साथ ही हम ये देखेंगे कि इसको कैसे लिखा जाता है। तो ये कौन सा लेटर है? ये लेटर ए है जिसका साउंड होता है ए। तो आप सभी भी बोल के देखेंगे ए। और मैंने यहाँ पे कुछ आपको ए से शुरू होने वाले कुछ वर्ड्स दिए हैं, आइए देखते हैं। बोलो ए ए एप्पल, ए ए एप्पल, ए ए एंड, ए ए एंड, ए ए एक्स, ए ए एक्स, ए ए एरोप्लेन, ए ए एरोप्लेन, ए ए एरो, ए ए एरो। आइए देखते हैं इसको लिखते कैसे हैं। देखिए, सबसे पहले एक स्लांटिंग लाइन खींचेंगे और दूसरी साइड भी, और इसमें जो स्लीपिंग लाइन आता है वो मिडिल लाइन में नहीं आके मिडिल लाइन से थोड़ा सा नीचे लेते हैं। एक बार फिर से प्रैक्टिस करते हैं। स्लांटिंग लाइन, स्लांटिंग लाइन, देन स्लीपिंग लाइन। वंस अगेन, स्लांटिंग लाइन, slanting line and sleeping line, slanting line, slanting line and sleeping line, slanting, slanting and sleeping। तो बच्चों, ये चीज़ आपको घर पे भी ट्राई करनी है। आपकी 4 लाइन की जो कॉपी है, 4 लाइन की जो नोटबुक है, उसमें एक बार हम फिर से इसको रिवाइज करते हैं। बोलो ए ए एप्पल। व्हाट इज़ द साउंड ऑफ ए? दिस इज़ लेटर ए। Which letter is this? Say letter A. बोलो letter A। और letter A का साउंड होता है ए। letter A का साउंड क्या होता है? ए ए ए apple, ए ए apple, ए ए ant, ए ए ant, ए ए x, ए ए x, ए ए aeroplane, ए ए aeroplane, ए ए एरो, ए ए एरो। तो आज सभी बच्चों का होमवर्क ये है कि ये